अस्सलामुअलैकुम भाई लोग। आज हमने नेक्सस को ऑर्डर किया है और किसी भी वक्त में अमेज़न के लोग आके हमें नेक्सस को थमा देंगे हाथ में और बाद में हम उसका रिव्यू करेंगे। शायद अब किसी भी मिनट नेक्सस अमेज़न वाले आ सकते हैं भगा भगा के। बाहर हो क्या आइए अंदर। सर आपका ऑर्डर ये नाम लो क्या गूगल नेक्सस लाया साहब। कौन सा है ये फोन? गूगल गैलेक्सी नेक्सस। अच्छा, हम ना अभी हमारे एक्सपर्ट के हाथ में देखो इसका बारे में जानते हैं। हेलो साहब, ये देखो लोगा, ये आज की तारीख में देखो ये गैलेक्सी नेक्सस आज इसका मावे देख करने वाले हैं हम। भाई अपना रिजर्वेशन देने का ओपन करते हैं इसे। सील भी ओपन नहीं किया, नया वाला है। ये देखो लोगा, ये नेक्सस फोन गैलेक्सी का एंड्रॉइड बेस्ड फोन है। ये एकदम लाइट वेट है, एकदम लाइट वेट। देखोगे माशाअल्लाह, क्या खूबसूरत है फोन। और बॉक्स सेट में क्या क्या मिलता है बताते हैं आप। ये कुछ अंग्रेजी में कुछ तो लिखा ही नहीं, कुछ वेस्ट। और ये वारंटी कार्ड है और ये बैटरी और हेडफोन्स और ये चार्जर। तो कैमरा देखो माशाल्लाह, क्या 5 मेगापिक्सल का कैमरा देखो। और आगे शायद 1 मेगापिक्सल तो होगा। ये देखो, ये रहा कैमरा, ये कैमरा। और इसमें फ्लैश भी दिया है लोगों ने। खूब खूब बहुत खूब। ये देखो फिर से चीप प्लास्टिक का। कितना चीप अल्लाह, प्लास्टिक का, बहुत चीप। हाँ, और इसमें बैटरी घुसेड़ने वाले और पावर बटन दबाने वाले। गूगल का लोगो RLI। हेलो सर गुरु सर नाउ अनबॉक्सिंग। ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा है जी? ऑपरेटिंग सिस्टम शायद इसमें जेली भी होता गया सर। लेटेस्ट वाला जो आया है जेली के बिना अनबॉक्सिंग वही होगा शायद। सर यूट्यूब ನೋಡ್ ಬಿಟ್ರೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಈಗ ಒಂದು ತಾಸನೇ ಅಪ್ಡೇಟ್ ಆದ ಅಪ್ಲೋಡ್ ಆದ ಸಾರಿ ಎಕ್ಸ್ಪರ್ಟ್ ಬಂದಾರಲ್ಲ ಸ್ಯಾಮ್ಸಂಗ್ ಇಂದ ತುಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ये देखो पूरा लोड हो चुका है। बर मत ले बर। और इसे अनलॉक कैसे करते हैं, ये बहुत बड़ी ये आगे तुम मोस्टली हेडेक है। ये देखो दबा के, अगर आपको कैमरा चाहिए तो इस तरफ लेफ्ट साइड, और आपको फोन चाहिए तो राइट साइड। सिर्फ कैमरा चाहिए तो डायरेक्ट कैमरा को लेके जाता है इन्हें। देखो वल्लाह वल्ला। और 5 मेगापिक्सल का करामत आपको दिखाते हैं अभी विथ फ्लैश। वाह वाह, सुभान अल्लाह, क्या खींच रहे हैं। हाँ? सुभान अल्लाह। आपका रिव्यूज क्या है कैमरे के बारे में? बहुत ही खूबसूरत, बिस्मिल्लाह जैसा। और कैमरा को मारो गोली। अब हम टच के बारे में बताते हैं आपको। टच भी माशाल्लाह बहुत फाड़ू चीज बनाई उन्होंने। हाँ? एकदम मस्त है टच। हम ना भी टच करते हैं साहबा। क्या क्या तो खुलता नहीं है। कहा तो टच किया तो क्या क्या तो खुल रहा। कुछ टाइम है उन्हें। देखो क्या दिख रहा है। क्या क्या बोलो क्या है वो? ये रहा आपका प्लग पॉइंट।
गाना गिना बजते के नहीं साहब? गाना अभी आपको बजा के सुनाते हैं अभी। ये देखो चमक चमक ये चलो। हेडफोन्स का लोगो दिख रहा है। ओ सॉरी, हेडफोन्स को लोगा और ये गाना जस्टिन, ये और स्पीकर भी सुभान अल्लाह ठीक ठाक है। लड़कों ने बहुत अच्छी तरह काम किया है फोन पे। गूगल के बंदों ने अपना हुनर दिखाया है। वीडियो नहीं बजते हैं? वीडियो डिफॉल्ट वीडियो काय का वीडियो कहाँ पे है? वीडियो ओहो, अपना कौम का बंदा वाह सुभान अल्लाह सुभान माशाअल्लाह। वल्लाह। फाइनल वर्डिक दो मियां। मैंने वर्डिक एकदम फाड़ू फोन है हम्म। और इसका स्क्रीन का स्क्रैच टेस्टिंग अभी दिखाते हैं आपको गोरिल्ला ग्लास का। हाँ दिखाओ। कोई तो अपना की दो। या यहाँ है मियां। सीमेंट दो, सीमेंट पे घसो। ये देखो मियां, ये ग्लास का नाम है गोरिल्ला ग्लास। हम्म। स्क्रैच प्रूफ है, जो भी करो क्या भी स्क्रैच नहीं होता इसे। देखो वल्लाह। देखो लाइट को, एक भी स्क्रैच नहीं दिखता है। वल्लाह। अब हमारा पाटिल साहब इसे यूज करके आपको रिव्यूज बताएंगे। क्या बात, क्या बात, क्या बात।